स्टूडेंट आज हम देखते हैं इलेक्ट्रिक फ्लक्स के बारे में। इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होता है? इलेक्ट्रिक फ्लक्स डिफाइन करता है नंबर ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पासेस थ्रू गिवन सरफेस। सपोज दिस इज इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन, रिप्रेजेंटेड बाय ई, एंड दिस इज द सरफेस through which this electric field line is passing. Then this number of electric field line is called electric flux. This is a small area ds, this is electric field line, and this will be area vector ds. This area vector represent direction of area. Suppose this is the surface area and this vector represent direction of this area. And if the area the direction of area changes, direction of area vector also changes. That means direction of area vector and direction of area will be perpendicular to each other. Here in this case, electric flux is maximum because area is perpendicular to electric field. Then what happens if area is parallel to electric field? Suppose this area is parallel to electric field. Then number of electric field line is zero. No line will pass through this area. And what will be direction of area vector? This is vector ds. This is the direction of area vector. In this condition, the angle between area vector and electric field is 90 degree. And here, the angle between area vector and electric field is zero. Then, in the form of mathematical formula, the product of electric field and area of given surface is equal to electric flux. Here d phi represent electric flux and e represent electric field intensity and ds represent area. Okay, तो ये clear हो गया कि electric flux क्या होता है? Electric flux means more number of electric field line, more will be electric flux. Okay. Then there is one law related to the electric flux which is called Gauss law. Okay. Then what is Gauss law? According to Gauss law, suppose this is a closed surface in which there is charge Q. Okay. Then this charge, there are different number of electric field line passes through the surface. Then according to Gauss law, the electric flux through closed surface will be 1 upon epsilon naught time of total charge enclosed in that surface, that is phi equal to q upon epsilon naught. Okay, यानी किसी भी closed surface से pass होने वाला electric flux उसके अंदर total charge का 1 upon epsilon naught time होता है. Okay, if this closed surface contain large number of charges q1, q2, q3, dash, q1, then according to Gauss law, the electric flux will be total charge, that means q1 plus q2 plus qn upon epsilon naught, or phi equal to sigma q upon epsilon naught. What is here? Sigma represent total charge in closed surface. तो जब भी मैथमेटिकल कैलकुलेशन करेंगे तो हम लोग इसमें चार्ज को उसके साइन के साथ प्लस पुट करेंगे. अगर नेगेटिव है तो नेगेटिव साइन लेना है, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव साइन लेना है. देन व्हाट हैपेंड इफ
चार्ज q इज आउटसाइड ऑफ सरफेस, अगर कोई चार्ज q सरफेस के आउटसाइड है तो क्वेश्चन आता है व्हाट विल बी इलेक्ट्रिक फ्लक्स। तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन रहेगा, दिस इज ऑल्सो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन, दिस इज ऑल्सो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन, हियर दिस इज सरफेस ds1 एंड दिस इज सरफेस ds2, देन व्हाट विल बी इलेक्ट्रिक फ्लक्स हियर, phi 1 इक्वल टू q अपॉन epsilon नॉट, एंड व्हाट विल बी हियर इलेक्ट्रिक फील्ड, phi 2 इक्वल टू q अपॉन epsilon नॉट। अब देखो यहां पे इलेक्ट्रिक फ्लक्स जहां से इंटर कर रहा है, इंटर कर रहा है दैट मींस इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन इधर ओरिएंटेड है, तो ये कैसा चार्ज बिहेव करना चाहिए, नेगेटिव चार्ज, तो दिस फ्लक्स टेकन एज नेगेटिव, दैट मींस यहां माइनस क्यू साइन ले लो। इस सरफेस से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन इमर्ज हो रहा है, दैट मींस कौन से चार्ज से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन इमर्ज होता है, पॉजिटिव चार्ज से, तो दिस पॉइंट टेकन एज पॉजिटिव चार्ज, देयरफॉर इलेक्ट्रिक फ्लक्स विल बी पॉजिटिव। देन व्हाट विल बी टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स, phi इक्वल टू phi 1 प्लस phi 2, दैट मींस माइनस q अपॉन एप्सिलॉन नॉट प्लस q अपॉन एप्सिलॉन नॉट, तो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स विल बी जीरो। तो कोई भी चार्ज अगर फ्लक्स के आउटसाइड में है और सरफेस के आउटसाइड में है, देन टोटल फ्लक्स विल बी जीरो। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स काउंट करने के लिए हमको क्या चीज ध्यान रखना है, सबसे फर्स्ट कि इफ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ई एंड एरिया डीएस, दिस इज एरिया वेक्टर, इफ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ई एंड एरिया डीएस आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर, देन फ्लक्स विल बी मैक्सिमम रिप्रेजेंटेड बाय ई डी एस, डी फाई इक्वल टू ई डी एस। सेकेंड, इफ दिस एरिया एंड इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ई आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर, देन फ्लक्स विल बी जीरो। थर्ड, व्हाट हैपन इफ दिस इज द सपोज एरिया वेक्टर, दिस इज द डायरेक्शन ऑफ एरिया वेक्टर, सॉरी दिस इज द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, एंड सपोज दिस इज डायरेक्शन ऑफ एरिया वेक्टर एंड दिस इज द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, हियर इलेक्ट्रिक फील्ड मेक एंगल थीटा फ्रॉम द डायरेक्शन ऑफ एरिया वेक्टर, देन व्हाट विल बी कंपोनेंट ऑफ ई अलोंग डीएस, दैट इज ई कॉस थीटा, देन व्हाट विल बी इलेक्ट्रिक फ्लक्स, डी फाई इक्वल टू ई कॉस थीटा इनटू डीएस, दैट मीन डी फाई इक्वल टू ई डी एस कॉस थीटा। तो इस फॉर्मूला से डिफरेंट डिफरेंट एंगल पे व्हाट विल बी वैल्यू ऑफ इलेक्ट्रिक फ्लक्स, ये हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। दैट मींस इफ एनी सरफेस इज पैरेलल टू इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फ्लक्स विल बी जीरो। इफ एनी सरफेस इज परपेंडिकुलर टू इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फ्लक्स विल बी मैक्सिमम, एंड इफ इलेक्ट्रिक फील्ड मेक एंगल थीटा फ्रॉम द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फ्लक्स, देन व्हाट विल बी वैल्यू ऑफ फ्लक्स, डी फाई इक्वल टू ई डी एस कॉस थीटा। ओके,